आज आपके सामने एक ऐसा केस दिखाने वाला हूँ जिसमें कमर की दबी हुई नस, गर्दन की दबी हुई नस और सीवियर पेल्विक पेन, आँखों में हैवीनेस, हेडेक, काफ़ी सारी प्रॉब्लम जो हाथों पैरों में जाने वाला दर्द है। ठीक है, इनसे आज मैं पूछता हूँ क्या दर्द है और पूरा ट्रीटमेंट आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, कैसे हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले पूछते हैं, सर क्या नाम है आपका? राजेश कुमार कारलिया, कहाँ से आए हैं आप? गुजरात, अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट। अहमदाबाद गुजरात से आए हैं। ठीक है, क्या प्रॉब्लम हुआ था आपको? मैं तकरीबन 10-15 साल पहले 3 फुट गड्ढे में गिर गया था। हाँ तब से गर्दन में थोड़ा थोड़ा दर्द रहता था, हाँ लेकिन उसको मैंने ध्यान नहीं दिया था ज़्यादा। लेकिन थोड़े टाइम पहले, 1 साल पहले मैंने इसके बारे में ट्रीटमेंट करवाई थी, जी। लेकिन वहाँ से भी ठीक नहीं हो पाया। फिर मैंने यहाँ पे बरेली का एड्रेस देखा यूट्यूब पर, उसके आधार पर मैं यहाँ पे आया। ठीक है, तो आपने यहाँ पर काफ़ी सारी ट्रीटमेंट, आपने कई सेशन ले लिए हैं, है ना? तो लोगों के लिए क्या बताना चाहोगे कि आपने इतनी बार जो भी कराया, सेशन लिए हैं मल्टीपल्स टाइम्स, तो ये आपको आराम मिला? नहीं, अभी बेहतर है। अभी बेहतर है। शुरू से ही रिकवरी देखने को मिली या फिर बीच में देखने को मिली? नहीं, 1-2 दिन पहले बीच में थोड़ा ऐसा लगा था कि कोई दर्द बढ़ रहा है ऐसा वैसा, लेकिन अभी अच्छा लग रहा है। और जो आँखों में भारीपन रहता था वो और उसमें कमर भी और गर्दन में, पैर में कैसा है? दर्द उसमें नहीं आराम मिला? लगता है। दर्द नहीं लगता है, लेकिन थोड़ा अकड़न जैसा लगता है। अकड़न जैसा लगता है। चलिए वो भी निकलेगा। और ये गुजरात से आए हैं ना, इन्होंने कहीं ट्रीटमेंट लिया था, लेकिन हम किसी का नाम शो अप नहीं करते। वहाँ आके जब भरपूर तरीके से मतलब आराम नहीं मिला, तब इन्होंने हमारे बारे में देखा और फिर हमारे पास ये विजिट किए। तो ये ठीक नहीं, हम किसी के बारे में हम कोई चीज़ ओपन नहीं करते। और ये हमारी जो है, हमारे पास अभी ट्रीटमेंट करा रहे हैं तो अभी ये आराम काफ़ी बता रहे हैं। ठीक है, तो मैं इनका भी अगले सेशन में स्टार्ट करते हैं। तो इनकी गर्दन में नस दब गई थी और इनके साइड से एक गांठ सी भी है यहाँ पर, जिसे सिस्ट बोल सकते हो। कमर में इनके हाइपर लॉर्डोटिक कर्व भी है, पीआईवीडी की प्रॉब्लम भी है ना, प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क। चलिए तो हम इनका कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम आपको दिखाते हैं। पहले हम एक बार लेग लेंथ देख लेते हैं किसकी कैसी है। थोड़ा सा अप है, ठीक है, थोड़ा सा अप डाउन हो रहा है इसमें। काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो गया है। फर्स्ट टाइम तो जो है इनकी काफ़ी दिक्कत थी। अभी भी आपको लेग लेंथ देखने को मिलेगी। तो ये वाला पैर जो है, देखो यहाँ पर सेंटर से इधर को हो रहा है और ये वाला इधर को हो रहा है। तो छोड़िए, रिलैक्स, ओके। यहाँ से होके इनके पैर जाता था दर्द, इधर से होके इनके पैर में दर्द जाता था। हालांकि अब उतना दर्द नहीं है और ठीक हो ही चुका है। स्टिफनेस बता रहे हैं, छोड़िए, ढीला सांस लीजिए, छोड़िए, बस, ओके। छोड़ो, पूरा शरीर निकला, ओके ओके, ठीक, पूरा शरीर, ओके, रिलैक्स, ठीक है। सर के पीछे दोनों हाथ रखो, ओके, ढीला, कैसा लगा? जोरदार। गहरी सांस लीजिए, टेक अ डीप ब्रीथ, आराम से रिलैक्स, ट्राई, छोड़िए, रिलैक्स, ठीक है, हो गया। बिल्कुल जॉइंट ढीले रखो, रिलैक्स, ये है, देखो इधर से देखते हैं,
बिल्कुल ढीला रखना, अकड़न निकलेगी इससे और डीकम्प्रेस हो जाएगी, स्पाइन अनलॉक होगी। बस बस हाथ में दो, उल्टा होके लेना। स्किन को मैं थोड़ा सा ध्यान से सुनो, क्रैक करूँगा। ओके ओके ओके, ठीक है। ओके, यहाँ से होके ये इधर होके जा रहा है, इधर से इधर होके जा रहा है, तो ये बटक एरिया में सियाटिक नर्व है और इधर से सर्वाइकोजेनिक हेडेक भी हो रहा है, ठीक है। हैवीनेस इन आइज़ में है, ठीक है। तो इनकी आँखों में भारीपन, जलन सी महसूस होना, पैरों में झंझनाहट दर्द के साथ में महसूस होना, ये काफ़ी इनको मात्रा में हो रहा था। प्लस इनको पेल्विक रीजन में भी पेन हुआ था, लेग लेंथ की डिस्क्रिपेंसी की प्रॉब्लम भी थी। तो काफ़ी हद तक मैं इनको जो है पहले से इम्प्रूव कर पाया हूँ। बाकी एक बहुत बढ़िया चीज़ अभी आपको इस वीडियो में बताऊँगा जो आपके काफ़ी काम आएगी। इस वीडियो को पूरा देखो, तब से आपको समझाऊँगा मैं क्या वो टिप्स आपको बताने जा रहा हूँ, क्या हेल्प करेगी जानकारी। ये 2025 की फर्स्ट वीडियो है और इस वीडियो में मैं चाहता हूँ आपको कुछ ना कुछ ऐसी जानकारी दूँ जो आपको बहुत काम आए। तो मैंने इनको रहने की सुविधा दी है, ठीक है। तो और लोगों को क्या मैसेज देना चाहोगे आफ्टर ट्रीटमेंट, कि आपको कैसा महसूस हुआ? और जो लोग आपका वीडियो देख रहे हैं, क्या मैं ये वीडियो लोगों को पब्लिकली दिखा सकता हूँ? ऑफकोर्स दिखा सकते हैं। ठीक है। तो आप लोगों के लिए क्या मैसेज देना चाहोगे यहाँ पर रहने पीने खाने की व्यवस्था के लिए? जो भी अगर कोई देख रहा है ऐसे परेशान व्यक्ति है तो उसके शायद काम आए व्यवस्था, कि वो व्यक्ति यहाँ पर रह भी सके। यहाँ पे अगर ऐसी दिक्कत है, कोई भी दर्द वाली प्रॉब्लम, तो यहाँ पे आ सकते हैं। हाँ, खाना पीना साहब की तरफ से रहता है, रहने का भी यहीं पे होता है। रहने खाने पीने, बल्कि ओढ़ने बिछाने तक भी कुछ लोगों को शायद मे भी ज़रूरत हो, शायद लाना पड़ जाए अगर ज़्यादा पेशेंट हों, वरना आपको रहने खाने पीने तक की हम व्यवस्था यहाँ करा देते हैं। और ऐसा नहीं है कि मतलब जो लोग परेशान हैं उन पे हम बहुत ध्यान भी रखते हैं, हमारे बहुत सारी तरह की फैसिलिटी आपको मिल जाएगी, ठीक है। हम पूरी कोशिश करते हैं आपको बेहतर से बेहतर 100% अपना बेस्ट दे पाएँ। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप आ सकते हैं, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट डिस्क्रिप्शन वेबसाइट में है, या हमारा नंबर है, वहाँ से आप अपॉइंटमेंट बुक करके हमसे कॉल पे बात कर सकते हैं। कॉल कंसल्टेशन का भी ऑप्शन है, या आप हमारे क्लिनिक डायरेक्ट आना चाहें तो अपॉइंटमेंट बुक करके स्टाफ से बात करके आप आ सकते हैं। तो हैप्पी न्यू ईयर आप सभी लोगों के लिए। आप लोग खुश रहें, हेल्थी रहें और सेफ रहें।